हेलो गाइस, वेलकम। हम ब्रह्मपुरी में आए हैं। ये मेरे सारे दोस्त हैं। हम ट्रैकिंग करने नीचे जा रहे हैं और साथ रहिए और मजे लेते रहेंगे। यो यो आपकी आवाज नहीं आ रही, कोई फर्क नहीं पड़ता, हम म्यूजिक डालेंगे ब्रो। आ जाओ भाइयों। इसके 2000 रुपए, ये पैडल 2000 रुपए का। अभी बहुत महंगा हो गया पैडल। हाँ भाई आ जाओ। मजा आ रहा है, बहुत बढ़िया मजा आ रहा है। मजा आ रहा है। फर्स्ट एक्सपीरियंस है। ये तो मजा निकल जाएगा। कोई बात नहीं, गड्ढा खोदने के लिए आज हम गड्ढा खोदने जा रहे हैं। हो सकता है नदी में छलांग भी मार ले। हो सकता है डब्ल्यू मिल जाए। वाओ, डब्ल्यू डब्ल्यू ब्रो। डब्ल्यू आप पीछे देख सकते हो, पूरी टीम आ रही है और मेरा पहला एक्सपीरियंस है। ब्रो व्हाट इज दिस ब्रो, कम टू माय धोरे। भाई देख रहे हो हमारी नाव जा रही है ब्रो। ब्रो हमारी नाव जा रही है। पिक्स भी ले लियो यार साथ में। लेंगे गाइस, बहुत ही एक्साइटेड हूँ क्योंकि फर्स्ट टाइम रिवर राफ्टिंग करने जा रहे हैं ऋषिकेश में, ब्रह्मगिरी जगह में। तो एंजॉय कीजिए, साथ में देखते रहिए हमारे साथ। यो यो हरीश शेख, बस भाई, मैं गिर जाऊंगा पीछे। गाइस आप देख रहे हो आगे पूरी टीम जा रही है। वो हमारी नाव लेके जा रहे हैं आगे और आप यहाँ का व्यू देख सकते हो। बहुत हाय मनोज, कैसा रहा आज? भाई बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस है। सुबह से घूम रहे हैं और अब राफ्टिंग के लिए जा रहे हैं। गाइस हम पहुंच चुके हैं नीचे। एक्साइटेड हैं, देख रहे हो आप। देख सकते हो आप कितना यहाँ पे शोर शराबा है। उसे दिखा दे पूरा सीन। मेन स्ट्रीम में खड़ा है तेरा भाई, लगा दे। मेन स्ट्रीम दिखा दे मुझे, मेन स्ट्रीम दिखा मुझे, दिखा। आने से कितना आने। ये मेरा दोस्त खड़ा है। यहाँ पे मेन स्ट्रीम बॉयज। I'm going to the right. Happy to it. ये सब लोग ऊपर से आ रहे हैं। आप देख सकते हो कितना मस्त मौसम हो रहा है। चलिए सब लोग इधर देखो, लाउडली बोलेंगे गंगे मैया की बोलो। हिप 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 हिप, बोलो हाउस द जोश, हाउस द जोश, बोलो गणपति बप्पा, गणपति बप्पा, बोलो चिरमिरी धूम धड़क्का, चिरमिरी धूम धड़क्का, बोलो गंगे मैया की। चलाइए ऑल फॉरवर्ड गाइस, कम ऑन, धीरे धीरे चलाओ। मेरे ऐसे कर रहा है, इसको पीछे बढ़ाओ। हाँ तो पीछे ये अच्छा तेरे उसमें। चलाइए धीरे धीरे चलाओ, ऑल फॉरवर्ड। अरे पीछे आपके भैया बैठे। ठीक है, सामने में रैपिड आने वाले हैं, 2 रैपिड एक साथ आएंगे। एनी सेशन प्लस बॉडी सर्फिंग। अगर कोई भी गिर जाता है तो घबराना नहीं, लाइफ जैकेट पहन के रखिए ना, इसमें डूबता नहीं कोई। ठीक है, इस रस्सी को पकड़ने की कोशिश करना है, नहीं तो हमारे पास रेस्क्यू बैग है, हम उसे फेंक देते हैं। चलाओ थोड़ा तेज चलाओ। ध्यान दे भाई, ध्यान दे, ध्यान से देख लेंगे, देख लेंगे।
चलाइए ऑल फॉरवर्ड्स। भाई साहब ये एक नंबर मजा आया। मुझे बाथरूम कहाँ बनाया है अकेले में तेरे लिए। आप तो रैपिड गए। एक और आएगा आगे। अभी कूदना है, पानी में कूदना है इस पत्थर को पार करने के बाद। ये बड़ा वाला अपनी अपनी साइड में रहना, भी अपनी अपनी साइड में। ओके Let's roll and go! We rolling over the back, baby. We're rolling over the back, baby. गाइस कोई नहीं डूबता, बहुत ही जबरदस्त चीज है। साथ बने रहिए, देखते रहिए ब्लॉग विद इंजन आगर। मेरे को भी देखेगा भाई। आगे रस्सी फ्रंट पे, फ्रंट रो पे। इधर जाओ भाई लोग, इधर इधर